क्या हाल ये रखूँगी सब्ज़ियाँ फ्रीज़ करूँगी तो बताऊँगी ये कैसे कैसे करनी है रमज़ान शरीफ आने वाला है तो उसमें टाइम बहुत कम होता है तो ये सब्ज़ी बना के रखी हुई है तो जल्दी जल्दी निकाल के तो इस्तेमाल कर सकते हैं तो ये मैंने शिमला ली है और शिमला में ये कुछ मैंने इस तरह काट लिए चकोर पीस और कुछ मैं लंबाई में काट ली तो ये इसको उबालना नहीं ऐसे ही इसको ना छात्र में डाल के तो फ्रीज करना है शिमला को मैंने पहले अच्छी तरह धो लिया था धो के फिर से करके तो फिर फिर मैंने काट लिया है इसकी हवा निकाल दूँ तो करके अब इसको भी काट लूँगी मैं इसको भी मैंने काट के आगे से काट के धो के रख लिया पानी खुशक हो चुका है इसका मैंने पहले भी इस नहीं काट के रखा हुआ है तो मैं बड़े आराम से थोड़ा सा निकालती हूँ और बढ़िया में इस्तेमाल कर लेती हूँ यह कट लगा लेने आगे से ये ये तो ये भी एक छाती ले लेंगे और इसमें डाल के ये ठीक इस तरह करके तो ये भी रख लें तो ये मैंने इतना बढ़िया साफ कर लिया अब इसको ये मोटे मोटे डंडा जो है इसको काट दे देने ऐसे करके तो ये ले लूँगी मैं पेपर इस तरह इस चापड़ के अंदर ये डाल देंगे आगे से गिरिया दे दोगे इसको पानी ना लगेगा तो ये है सबक इसके सबक मिर्च भी अच्छे से धो के इसका पानी कुछ कर लिया अब इसको इस तरह लपेड़ के अब टिश्यू ले लें कोई भी अखबार ले ले इसके अंदर डाल दें ऐसे करके चापर ले लेंगे और इसको भी गिरा दे देंगे आगे से। टमाटरों को इस तरह चीरा लगा देना ऐसे करके की मदद से दी ना कट लगा देंगे तो ये ले, ले लेंगे चॉपर। कुछ मैंने वैसे साबत रखनी है वो वाली नीचे वाले खाने में रखनी है वाले च नहीं वो फ्रिज में रखनी है अब ये मिर्ची इस जार में डब्बे में किसी भी बर्तन में ये शामिल करते हैं ये देखें माशाल्लाह से वही कलर सबज़ जरा नहीं कलर ख़राब हुआ तो ऐसे ही रहेगी फ्रिज में भी तो ये मैंने पानी के अंदर मटर डाल दिए तो ये एक चम्मच चीनी डाल दूँगी इससे ये कि कलर सब्ज रहेगा और दूसरा ये कि मटर ताज़े मटर लेते हैं तो वो पकाते हैं थोड़े थोड़े हल्के हल्के मीठे मीठे लगते हैं ना कि ऐसे ही वो ही इसका टेस्ट होगा तो अब निकाल लेंगे ये, ये दाने अभी इसको डालेंगे ठंडे पानी में तो ये ली है पालक पालक मेरे पास दो गुटिया थी वो मोटी मोटी होती है जो वो लेके तो मैंने अच्छी तरह साफ करके तो इसको काट लिया है तो अब इसको धो लूंगी धो के थोड़ा सा एक मिनट के लिए उबालना है उबाल के तो फिर बाद में ठंडे पानी में डाल देना है तो फिर आगे बताऊंगी क्या करना है ये जो मैंने टमाटर उबाल के रखे थे तो इसका छिलका उतार दिया है तो अब इसको काट के ऐसे मोटी मोटी काट लेंगे तो अब इसकी बना लेंगे टमाटर सस्ते हैं ये जल्दी बन जाते हैं ऐसे ही पेस्ट बना के रख लें 对呀。对，<Okay. S 3> इधर अं उ लै हा तू उ फ्रिज भी पे सारे सही सही नाल सारियां क्या गंद वीडियो बना ला आ लग गए है लाना लाना। तो ये भी एक शापत ले लेंगे पहले भी मैंने टमाटर बहुत सारे फ्रीज करके रखे हुए हैं ऐसे करके तो ये पालक हमारी ठंडी हो चुकी है अच्छी तरह मैंने गर्म पानी से निकाल के ठंडे पानी में डाल दिए तो अब ये बहुत ही ज़बरदस्त हो गई है पकौड़ों में डालें और किसी भी चीज़ में चने की दाल बनाएं उसमें डालें बहुत ही ज़बरदस्त मज़े की बनती है आप बना के देखिएगा तो पेड़े ही बना के तो रख लें एक पेड़ा निकाल लें काटने की जरूरत ही नहीं पड़ती इस तरह ये एक पेड़ा निकाल लें तो पकौड़ों में डालें रमजान शरीफ में बहुत ही जल्दी ये बन जाते हैं पकौड़े भी मज़े के बनते हैं ये मैंने पानी रख लिया और पानी आना शुरू हो गया अब डालूंगी मैं एक चम्मच चीनी और ये जो गाजरें मैंने इस तरह की काट के रख ली थी तो ये काट डाल देंगे इसमें शामिल कर देंगे तो ये दो मिनट हो गए हैं गाजरे पकते हुए तो अब इसको निकाल लेंगे अब डालेंगे इसको ठंडे पानी में अब डाल देंगे ये गाजर ये मैंने दूसरी काटी हुई है तो इसके अंदर चीनी डालने की कोई जरूरत नहीं चीनी पहले वाली पानी में है अच्छी तरह ठंडी हो चुकी है तो ये गाजरें मैंने छापर में डालने लगी तो ये मैं दो छापर बना लूंगी देखिए देखिये गाजर को बाल आना शुरू हो गया तो अभी भी निकाल लेंगे इनको भी निकाल के ठंडे पानी में डाल देंगे तो अब ये जो गाजरे हमने काट के रखी थी दूसरी वो वाली भी इस छापर में डाल देंगे तो अब डाल देंगे दे गोभी दे दे गोभी दे बस एक मिनट के लिए ना इसको पकाना है ज्यादा नहीं पकाना क्योंकि ये फूल है तो फूल जल्दी हो जाते हैं ये दो बार कर लूंगी मैं अब ये पानी से निकाल लूँगी गोभी को ये मैंने गोभी छापर में डाल दी है ये देखिए इतना ही करके कोई तो ये देखिए माशाल्लाह से जबरदस्त मटो पे इस ये पालर के और ये है गोभी धनिया रखा था पेपर में बैठ के ये वो और ये सब मिर्च करके रखी थी ये है। और ये है गाजरे और ये है शिमला मिर्च माशाल्लाह से काफी सारी सब्जियां हो गई हैं, मैंने काफी सारी पहले भी फ्रीज की हुई है तो ये थे मटर मेरे पास ये कल जो हमने बनाए थे कल टाइम ज़्यादा लग रहा था तो मैंने फिर कम छोड़ दिया तो आप भी ऐसे ज़रूर बना के रख लें और रमज़ान शरीफ में टाइम की बहुत बचत हो जाती है तो जल्दी जल्दी निकाल के प्याज भी काट के वो भी फ्रीज कर सकते हैं प्याज को फ्राई भी कराना दिखाऊंगी और प्याज को फ्राई फ्रीज करके काट के तो फ्रीज कर लें वो भी निकालें और जल्दी जल्दी कर लें तो ये देखें मैंने ये सब्ज़ लहसुन ये भी मैंने काट के जो तो ऐसे फ्रिज करके रखा हुआ है पहले से भी है अब ये भी किया है तो बहुत ही झटपट बन जाती है जी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें साथ ही बेल के बटन को प्रेस कर दें कि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और छोटा सा प्यारा सा कमेंट्स भी कीजिएगा मिलते हैं फिर अगली वीडियो के साथ अल्लाह हाफिज़